कैसे हैं? आशा करते कि आप सब लोग इस ठंड में जमने गए होंगे, क्योंकि इतनी भी सर्दी यहाँ कहाँ पड़ती है। हाँ, मैं भी नहीं जमी हूँ। वैसे आज मैं फिर से आ गई एक नई वीडियो के साथ, क्योंकि मेरा जो प्रीवियस वीडियो था वहाँ से मुझे बहुत प्यार, बहुत सपोर्ट मिला एंड थैंक यू सो मच, क्योंकि आप लोग मेरे उस प्रीवियस वीडियो में बहुत प्यार दर्शाए, ढेर सारा कमेंट्स किया, सजेशंस दिए, तो इसके लिए थैंक्स आ लॉट। तो इसलिए मैं आज उसी के साथ एक नई वीडियो उसी के ऊपर फिर से बनाने वाली हूँ, पार्ट टू। तो प्लीज बताना कि मैं ठीक ठाक कर पाई हूँ या नहीं कर पाई। अगर नहीं हुआ है तो मुझे फिर से बोलना, मैं आप लोगों का रिक्वेस्ट रखने की जरूर कोशिश करूंगी। तो चलिए स्टार्ट किया जाए। Yeah. उफ बाबा रे, मेरे माउथ में, मेरे मुंह में कुछ नहीं बचा यार। बहुत ही टफ चैलेंज देती है मुझे, बोलती कि ये सब करो, और आप सब लोग तो कमेंट में सब लोग बोलते हैं, सब लोग पूरा कमेंट्स में ऐसे चैलेंज दे देते ना गाइस कि मेरा ना करते करते और मैं ये सोचती हूँ कि इतने सारे फनी आइडियाज आप लोगों को कैसे आते हैं। देखिए आप, मेरा ना यहाँ पे पूरा गर्म हो गया है, ये साइड पता नहीं लाल हुआ है नहीं हुआ, मतलब पूरा नहीं, इस साइड में पूरा दर्द हो रहा है, पूरा गर्म हो गया, मतलब नॉन स्टॉप। सच में ये तो सच में एक चैलेंज ही है। मतलब ये वीडियोस बनाना इतना आसान नहीं है। मतलब आप जो सजेस्ट करती है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, मतलब आप सजेस्ट करते बस इसीलिए मैं इस चीज को इग्नोर नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि रिक्वेस्ट आपने जो किया है और आपकी फरमाइश और हम ना माने, ऐसा कभी हो सकता है भला? अगर हमारी ये मेहनत अगर अच्छी लगी हो तो भर भर के लाइक कीजिए और फिर से नए नए आइडियाज दीजिए किस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाया जाए। थैंक यू सो मच इतना सारा आइडियाज देने के लिए, इतना प्यार देने के लिए, इतना प्यार दर्शाने के लिए। आज के लिए टाटा, बाय बाय, गुड नाइट, लव यू ऑल। मिलते कल आपके साथ, आपके आइडिया के साथ। बाय।